आज हम एक मुंबई के स्टैंडर्ड मीट शॉप में विजिट करने वाले हैं। आई वॉन्ट टू हियर डायरेक्टली फ्रॉम द पीपल हु किल दीज एनिमल्स। मैं उनके माइंडसेट, उनके जस्टिफिकेशंस को अंडरस्टैंड करना चाहती हूँ। क्या उनको कुछ लगता है जब वो जानवर को मारते हैं? Or have they just numbed themselves to the violence? Or is this just another job? हमारे यहाँ सब चीज़ खाने की इजाज़त है हमको। हम वेज भी खा सकते हैं, नॉन वेज भी खा सकते हैं। नॉन वेज की हमारी कंडीशन है कि हम ये खाएंगे और हम ये नहीं खाएंगे। हमारे यहाँ पाबंदी है, पीक हम लोग नहीं खा सकते हैं। हमारे यहाँ पाबंदी, हम पीक नहीं खाएंगे। लेकिन हलाल तरीके से जो हमारे जानवर जो हमको बताया गया, कुरान जो आपको कह रहा है कि आपको ये जानवर खाना है, हम वो जानवर खाते हैं। और जिसको नहीं खाना वो नहीं खाएगा। This experience has been eye-opening, and I feel like the butchers aren't the real problem. They're just conditioned to the violence, desensitized by repetition. The real issue is the system that we have built, one that reduces living beings to mere products and thrives on consumer demand.